तो हेलो गाइस, मेरा नाम है गुलाम और स्वागत है आप सभी का ऑल न्यू ज्ञान यूट्यूब चैनल में। तो जी हाँ दोस्तों, आज मैं करने वाला हूँ एक हेयर ड्रायर की अनबॉक्सिंग जो मैंने मंगाया है फ्लिपकार्ट से। ये बॉक्स है, इसके अंदर है हेयर ड्रायर पूरा। तो मैं इसको करूँगा अभी अनबॉक्स। तो इस वीडियो को पूरा देखिए कि किस कंपनी का ये हेयर ड्रायर है और मैंने क्यों इसको मंगाया है, क्या रीज़न है कि मैंने इसी को मंगाया, और इसकी क्वालिटी कैसी है, इसका प्राइस कितना है और इसमें क्या क्या खासियत है जो मैंने इसको मंगाया। तो इस वीडियो को पूरा देखिए अंत तक और करने वाले इसकी अनबॉक्सिंग। तो चलिए अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। उससे पहले मैं बता दूं कि अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन करवा दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और हाँ, टेलीग्राम पे अगर ज्वाइन नहीं हुई तो वहाँ पे हो जाए, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे ऐसे अपडेट आते हैं जो बहुत सस्ते में आपको सामान मिल जाएंगे। तो जल्द से जल्द ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आप ज्वाइन हो जाइए बस। यार इसके अंदर एक और बॉक्स है, इसको हम खोलेंगे। तो इसके अंदर एक और बॉक्स है गाइस, देख सकते हैं चोगा का ये हेयर ड्रायर है 2000 वाट का। तो कुछ इस तरह का बॉक्स आता है इसमें। तो यहाँ पे आपको कुछ साइड में कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। ये यहाँ पर भी कुछ भी नहीं है, मतलब कि ये कुछ इस तरह का है। उसके बाद इसको एक तरफ से ओपन करेंगे तो इसके अंदर कुछ ये पेन किया। इसके साथ ये पहला कैप, दूसरा कैप। यहाँ पे दो कैप आपको मिल जाते हैं साथ में, एक छोटा है एक बड़ा है। देखो हेयर ड्रायर को लिखते हैं, ये रहा ये हेयर ड्रायर। तो ये कुछ इस टाइप का हेयर ड्रायर है। तो सिंपली बहुत सस्ता और बहुत अच्छा हेयर ड्रायर है। तो इसमें मैनुअली 3 बटन दिए गए हैं। ये नॉर्मल चलेगा 1 पॉइंट में, यहाँ पे करेंगे तो हाई स्पीड चलेगा। और ये रेड वाला जो बटन दिख रहा है आपको, इस बटन में आपको मिलेंगे कि यहाँ पे नॉर्मल है, हवा ठंडा देगा। और यहाँ पे 1 पॉइंट पे करेंगे तो गर्म देने लगेगा, और यहाँ पे 2 पे करेंगे तो बहुत ज़्यादा गर्म देने लगेगा। कुछ इस तरह का यहाँ पे एक स्विच मिल जाता है जिससे आपको बार बार हवा ठंडा दे। तो इसको आप यूज कर सकते हैं ये। उसके बाद में यहाँ पे देखा जाए तो ये मैंने वाइट किया था, वाइट यहाँ पे लिखा हुआ है। वैसे इसका एक ब्लैक वाला भी अवेलेबल है, उसको भी आप ले सकते हैं। और इसका वायर का लेंथ देखा जाए तो वायर का लेंथ काफ़ी बड़ा लग रहा है। तो फ्रेंड्स, वायर का लेंथ काफ़ी बड़ा है। जी हाँ, वायर का लेंथ काफ़ी बड़ा है। और इसके साथ 2 कैप मिल जाते हैं आपको। ये एक कैप ये रहा जो लगा के हम यूज़ कर सकते हैं बाल को स्ट्रेट करने के लिए, और दूसरा कैप ये रहा। इसका साइज़ थोड़ा बड़ा है इस कैप का, तो ये कैप भी अच्छे से एडजस्ट हो जा रहा है। तो ये है, इसके साथ और कुछ नहीं मिलता है इसके बॉक्स में, और कुछ यूजर मैनुअल ये सब नहीं देखने को मिला। इसका प्राइस जो पड़ा है बहुत सस्ता मिल गया है। ऐसे अभी ऑफर चल रहा है तो ऑफर में थोड़ा सस्ता मिल गया है। ऐसे इसका प्राइस 600 रहता है या 650 के आसपास रहता है। तो इसको आप ले सकते हैं। अभी ये थोड़ा सस्ता मिल जाएगा आपको अभी फ़िलहाल फ्लिपकार्ट पे। तो मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, वहाँ से आप खरीद सकते हैं। इसकी आवाज़ की बात करें तो थोड़ा सा मैं इसको सुनाने की कोशिश करूँगा कितना आवाज़ करता है ये। इसका साउंड जो है, अभी मैं इसको इलेक्ट्रिक कनेक्ट किया हूँ, इसका साउंड मैं सुना देता हूँ। ये इसका साउंड, इसके बाद हल्का स्पीड करेंगे इसको तो ये है। और यहाँ पे ये जो बटन है ये हीट और हीट के लिए है। अभी गर्म गर्म हीट होने लगा है अभी, और यहाँ पे और कर देंगे तो और ज़्यादा हीट होने लगेगा। तो बाद में यहाँ पे ये बटन है, ये बटन से आप एयर को ठंडा कर सकते हैं, ठंडा ले सकते हैं, और जब नहीं देना हो तो गर्म आ जाएगा। तो ये इसका ये जब हीट होने लगेगा, हीट पे ओपन करेंगे, इस बटन को जब यूज़ कीजिएगा छोटा बटन, तो गर्म हवा रुक जाएगा और ठंडा हवा देने लगेगा। तो ये इसकी कमाल। यहाँ पे छोटा सा मिल जाता है फिल्टर टाइप का, जिसको आप खोल भी सकते हैं। इसके अंदर फैन है, और उसके बाद इसको हम बंद कर देते हैं। तो है गाइज, तो चोबा का हेयर ड्रायर मैंने मंगाया था, इसका अनबॉक्सिंग आपने देखा। फ्रेंड ये जो चोबा का हेयर ड्रायर बहुत ही कमाल का है, क्योंकि मैंने एक दिन इसको यूज़ किया हूँ, फिर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो अगर लेना हो तो क्योंकि अभी इसमें अभी ऑफर चल रहा है, तो आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आपने मेरे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन है तो वहाँ पर भी मिल जाएगा, क्योंकि वहाँ पर सबसे पहले किसी भी चीज़ का अपडेट आता है। तो वहाँ पर जल्द से जल्द ज्वाइन हो जाइए। तो ये बहुत ही है। तो चलिए बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक और नए वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिएगा।